इसके बाद आते हैं जी हम बटुक भैरव जी पे। मतलब दृष्टि सिद्धि की बात नहीं करेंगे, जिसकी आपके ऊपर दृष्टि है। हाँ, दृष्टि कह सकते हैं, जिनका आशीर्वाद है। हाँ, अब मैं बताना चाहूंगा कि बटुक भैरव जी जो है भगवान शिव का बाल्य रूप है। तो बटुक भैरव का जन्म हुआ एक दैत्य को मारने के लिए, एक दैत्य का विनाश करने के लिए। कि अब उस दैत्य ने सभी देवताओं को इतना परेशान कर रखा था और उसको एक वरदान प्राप्त था कि उसको वो किसी से भी युद्ध में हार ही नहीं सकता। वो दैत्य अज्ञे या कुछ ऐसा कुछ नाम था उसका, मैं भूल गया नाम। तो उसको ऐसा वरदान